क्रंची रोल पर अवेलेबल ये 5 अमेजिंग हिंदी डब एनिमे जिन्हें आप क्रंची रोल पर बिल्कुल फ्री देख सकते हैं। तो पहला एनिमे है मिशेल मैजिक। दोस्तों इस एनिमे को देखते आपको हैरी पॉटर की याद आ सकती है, लेकिन अगर आपको मैजिकल और फैंटेसी चीजें देखना पसंद है तो आपको इसे जरूर देखना चाहिए। और नंबर 2 एनिमे है शंगारी-ला फ्रंटियर। इसमें आपको गेमिंग वर्ल्ड की दुनिया देखने को मिलती है। दोस्तों अगर आप अलाइस ऑफ बॉर्डरलैंड जैसा कुछ देखना चाहते हैं तो ये एनिमे आपके लिए मस्ट वॉच हो सकता है। और नंबर 3 पर है देन द देन। अगर आप एक ऐसा एनिमे देखना चाहते हैं जिसमें आपको कमाल का एक्शन और अच्छी खासी कॉमेडी देखने को मिले तो देन द देन एनिमे आपके लिए ही बना है। और लास्ट में जो एनिमे है इसका नाम है डीमन स्लेयर। इस एनिमे में आपको सब कुछ कमाल का देखने को मिलता है, फिर वो चाहे एक्शन हो, कॉमेडी हो, और खासकर इस एनिमे का एनिमेशन जो कि इतना ज्यादा लाजवाब है कि आप उसे देखते ही रह जाएंगे। अब मैंने तो आपका दिन बना दिया, अब मेरा भी दिन बना दे सब्सक्राइब कर।